दोस्तों क्या होगा अगर हम इस गाड़ी के अगले पहिए को निकाल कर इसमें ट्रैक्टर के पिछले पहिए को फिट करके चलाएंगे। तो गाइस ऐसा ही कुछ कर दिखा क्रेजी एक्सवाइजेड यूट्यूब चैनल वालों ने। तो गाइस सबसे पहले इस ट्रैक्टर के पहिए को कट करके बिल्कुल पहले की तरह नया बना दिया जाता है। तो सब बार इस ट्रैक्टर के पहिए को इस बाइक के पहिए फिट करें। तो जब तक इस ट्रैक्टर के पहिए को इस बाइक में फिट करे तथा वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। और गाइस इस वीडियो को लाइक में सिर्फ और सिर्फ 50 लाइक है। तो गाइस उम्मीद है आप लोगों से कि आप लोग इस छोटे से लाइक को जरूर पूरा कर देंगे। तो गाइस आप लोग देख सकते हैं कि इस ट्रैक्टर का पिछला पहिया इस बाइक के अगले पहिए की जगह पर बिल्कुल अच्छे से फिट हो चुका है बारिश बाइक को चलाने की। तो गाइस जैसे इस बाइक को स्टार्ट किया जाता है बाइक धीरे धीरे करके चलना शुरू कर देती है।